क्योंकि वो जब मुझे गाना देता है एंड कहता है कि जो भी गाया तूने अभी दो घंटे की रिकॉर्डिंग में सब फ्लॉप है। ये जो तुम लोग इतने बड़े बड़े पैसे कमाते हो, पैसे जाके अपने फादर के चरणों पे रख देते हो, मम्मी के चरणों में रखते हो, क्या सीन है? हमको तो दिखते ही नहीं है, आते वाइट ट्रांसफर इनके अकाउंट में, हम लोग को तो पता है। हमारे घर में हम लोगों के लिए मार्गदर्शन में यही था, हम लोग लोन लेते पापा और मम्मी से कि हमें आज चाहिए 2000 या 3000। अभी बंद हो गया, अभी 500 नहीं है तो सीधा 2000। लेकिन हम लोग एक अकाउंट पूछते कि ये आज चाहिए हमें, तो फिर हमें देते। तो उनका क्या है ना, ही हैज अ रूल ऑफ द सलमान खान हाउस होल्ड। सलमान खान के भी हाउस होल्ड में क्या है कि सलीम अंकल होल्ड्स ऑल द मनी। सलमान भाई के पास भी वॉलेट नहीं है, ही डजंट हैव एनीथिंग ऑन हिम, सो ही गोज एंड आस्क्स डैड कि यू नो, बोथ द किड्स वर यंग एंड दे यूज्ड टू गो टू द फार्म हाउस एंड स्पेंड सो मच टाइम विद द फैमिली, सो दे सडनली रियलाइज यू नो द काइंड ऑफ रिस्पेक्ट एंड आई थिंक दैट वॉज द राइट एजुकेशन दे गॉट। तो बोले डैड हैंडल करेंगे। आज भी अमल इज लाइक reasonably rich boy, let me not get into that. reasonably माने यार 200 crore, 300 crore, 400 crore वैसे टाइप सा? नहीं, काश 200-300 crore नहीं। We have to hit the 500 crore mark. तो ये बचपन से डैड का एक ड्रीम रहा है, एक मर्सिडीज, एक मर्सिडीज एंड आई एम गोइंग ऑन 500 crores one day. कुछ और नहीं, 500 he's destroyed our mind. एक रुपए उससे ज़्यादा को लौटा देगा। हाँ, बिल्कुल। ले लो, मुझे नहीं चाहिए। 500 ही चाहिए। How sweet यार। But you know what? I see there's some great bonding, you're like friends and stuff like that. One emotional moment recently tum tino ke beech mein jo tum hamesha yaad rakhoge wo kaun sa raha hai? I'm not talking about struggles, but something maybe dad must have told you, mom must have told you, which you as a young man say wah, I'm glad inhone mujhe ye baat boli. There was this one emotional moment on stage before I was entering onto stage, and ek moment tha which I shared with my dad, and तब तक ही इट ऑलवेज गाइडेड मी कि यू नो यू हैव दिस इज द वे यू शुड डू स्ट्रक्चर द शो एंड ऑल, बट जस्ट बिफोर गोइंग ऑन स्टेज द लास्ट शो दैट आई हैड डन ऑन माय टूर ही सेड यू नो अरमान यू हैव दादाज ब्लेसिंग्स यू हैव अमल्स ब्यूटिफुल कॉम्पोजिशंस यू हैव माई सपोर्ट दिस फैमिली इज विथ यू द लव ऑफ द फैंस आर विथ यू यू जस्ट नीड टू गो आउट देयर एंड मेक अस ऑल प्राउड एंड दैट जस्ट इट डिडंट पुट मी onto this thing ki I have so much responsibility on my shoulders. It just gave me the strength to go out there and shine. It was as simple as that. And I shared a very beautiful moment with my dad on stage. Bahut hi kam logo ko milta hai opportunity to include their family and include them on the journey that they go through, you know. And we are glad that dad and mom are there to see this right in front with us. Yeah, I think that's a blessing though. And I got him on stage, we sang some amazing songs, we sang Saranga Teri Yaad Mein of my dada, dad sang Panchi Nadiyan of Anutaya, and we went on to go into Thoda Sa Pyar Hua Hai and Tum Jo Mil Gaye Ho, one of our favorites, we jammed on that. So there was this beautiful moment and I would like to call it a moment that ek aura ho jata hai, ball jaisa ho jata hai, that energy ball, I think that was what was created on stage, and that was one of the most beautiful moments that I'll cherish for my life, and I'm glad that it's happened. Kya baat hai, tumhara kuch hai ki nahi bhai? Oi, itna bol de abhi, main kya bolu? But you know what, kya tumhe kabhi kabhi hit karta hai ki tum star ho? Tumhe lagta hai kabhi kabhi hota hai aise? Hit padte hai na har din ki star nahi hai, kabhi kabhi aata hai ki aska body language change ho ke aise karke. Ha, मेरे को रियलाइजेशन होती नहीं है, लेकिन बट व्हेन आई गो टू द स्टूडियो यू नो आई गेट टू नो कि आई एम जस्ट अ सिंगर, बिकॉज व्हेन आई गो इन द स्टूडियो विद अमल, ओके, क्योंकि वो जब मुझे गाना देता है एंड कहता है कि तूने फ्लॉप गाया है, जो भी गाया तूने अभी दो घंटे की रिकॉर्डिंग में सब फ्लॉप है, मतलब मैं रहूँ या ना रहूँ, मैंने एक बार गाया था मैं रहूँ या ना रहूँ एक ड्राफ्ट, एंड आधे गाने में उन्होंने बोला ये तेरा गाना ही नहीं है, फ्लॉप है, तूने बकवास गाया, मुंह पे दंके की चोट पे हवा टाइट कर, और फिर मैं गुस्से में कैसे बोल सकता है, मैंने इतने अच्छे पहले गाए, चार अच्छे गाने गाए तेरे लिए, पहले ऐसा कभी बोला नहीं है, इस गाने में बोल रहा है, आई वॉक्ड ऑफ, केम आफ्टर 20 मिनट्स अगेन, सैंग द होल सॉन्ग इन वन गो एंड देन ही अप्रूव्ड इट। तुम कभी कभार जान बुझ के इसकी हवा टाइट करते हो क्या? जान बुझ के किसी की हवा टाइट जान बुझ के नहीं करता, आई फील ये हर सिंगर के साथ, इफ यू कैन नॉट माय सॉन्ग चूजेस द सिंगर, कोई भी हो, इफ आई रिकॉर्ड द कोई भी हो, आई लाइक दैट अबाउट यू, ही हैज रिप्लेस अरिजीत, ही हैज रिप्लेस अरमान आल्सो। जब तुम अरिजीत को रिप्लेस करते हो
under tensions hota hai, tensions hota hai. I have this rule when I'm recording any singer, I always mention ki sir, this is on a presentation basis, कि ये approve हो सकता है नहीं हो सकता है, because today the industry has changed from what it was 10 years back when dad has worked, when Shankar Ehsaan Pritam started their journey. अभी every 10 days में there's a new singer composer born and there's too much competition, so everyone presents scratches and you know ऐसा होता है, pitching होती है गानों की. So if you've used Arijit's voice and if you don't want to use it, I always inform him पहले कि you know bro it's not sounding this, do you want to come and try a new dub and see. So I have that relationship with my singers, I never work on this कि मैंने promise कर दिया ये आपका ही गाना है and then I replace the voice without telling the artist. Even when Arman sings, if he's not doing a good job, I tell him this is not your song, we'll work on some other song, I'll give you a better. नहीं, पर पहले क्या होता था, लोगों के गाने या voices replace हुआ करते थे और कोई उसको बताता नहीं था. It's happened with Sonu, I remember Sonu told me this 10 times. You call them up and tell them? Completely. I record only on this basis कि you know there is a chance that it might not stay. So my clarity is there with my singers. And I have worked with Sonu Nigam, I've worked with KK, I've worked with Mika, Vishal Dadlani, Arijit, Arman, I've worked with many singers. But Arijit ko jab replace kiya, kya wo offended hua tha uske jaise nahi? Bilkul nahi. That's the best quality of him. But bahut rarely hua hai uske saath. Ek jo main cheez share karna chahta hu ke Amal ko log misrepresent karte hain ya misunderstand karte hain kabhi-kabhi. उसका एक चीज जो है वो किस बात पे मिसअंडरस्टैंड करता है, आई डोंट नो बिकॉज़ आई हैव नेवर वर्क्ड विद हिम. सो बिकॉज़ उसकी जो टाइमलाइंस हैं और जो डिलीवरीज हैं गानों के, और जब वो वर्कआउट करता है, वो जब तक उसको फाइनल लेवल तक ये क्लियर नहीं हो सकता है कि ये लोग सुनने वाले हैं, टिल ही कनेक्ट्स हिज हेड एंड माइंड एंड बॉडी एंड सोल इन टू द फाइनल मिक्स ऑफ द सॉन्ग, ही विल नॉट लेट गो. ही इज नॉट वन ऑफ द पर्सन्स के कोई भी गाना कैसे भी दे दो नहीं होगा, जब तक ये हाइट्स तक नहीं पहुंच जाता उसकी हर एक लेवल पे. एंड दिस प्रॉब्लम दैट आई विल नॉट हैव, एंड आई हैव आल्सो, आई एम बिकॉज आई एम इंस्पायर्ड बाय यू नो प्रीतम एंड ही इज वर्कड ऑल हिज लाइफ लाइक दिस एंड आई थिंक इट्स राइट, टिल यू आर नॉट हैप्पी इन व्हाट यू आर मेकिंग आई डोंट थिंक आई विल वांट टू वर्क लाइक दैट. मिस्टर परफेक्शनिस्ट, एक आमिर खान और एक अमाल मलिक, क्या बात है भाई. एक इमोशनल मोमेंट बिफोर वी गेट्स टू दिस इज आल्सो वन ऑफ द थिंग्स दैट मेरी जिंदगी के अंदर बशीरॉन बिल्डिंग जो थी, जिसमें सुभाष घाई का ऑफिस था, उस बिल्डिंग के नीचे शायद मैंने 2 साल खड़े खड़े काटा था कि एक दिन मैं सुभाष घाई को मिलूंगा. उसके बाद खार आ जाता था मैं, व्हेन आई वाज वांटिंग टू बी एन एक्टर, और रमेश सिप्पी और जेपी सिप्पी का ऑफिस होता था, वहाँ पर खड़ा रहता था कि बाई चांस इन लोगों से मुलाकात होगी. जिंदगी चली गई और 25-30 साल के बाद एक मंच पे जब इन लोगों को 10 ट्रॉफीज मिली थी, सो जब मैंने देखा कि वो दोनों इतनी महान पर्सनालिटीज वहाँ पे खड़े हैं एंड माय सन्स आर स्टैंडिंग, एंड आई सेड बॉस यार ये जिंदगी का जो चक्कर है, कोई कॉस्मिक कॉन्स्पिरेसी किसी को समझ नहीं आती, बिकॉज आई बिलीव कि सक्सेस एक एक्सीडेंटल कॉस्मिक कॉन्स्पिरेसी है. जो सितारे बनते हैं, स्टार्स बनते हैं, या अमल को म्यूजिक में इतनी स्टेटस मिली, अरमान को मिला, ये एक कुछ विडंबना है, मतलब इट इज लाइक समथिंग विच इज हैपनिंग एंड द कॉस्मिक वाइब्रेशन एंड द पावर डिसाइडेड कि ये करना है हमें. तो मैं जब देखा, तो जब मैं ऊपर गया तो ऑलमोस्ट वेरी डिफिकल्ट फॉर मी टू कंट्रोल माई सेल्फ एंड आई लिटरली, बिकॉज एक्चुअली मेरे को हैल्यूसिनेशंस आए हैं स्लीपिंग इन माई ड्रीम्स एट द एज ऑफ 25-27 के सुभाष भाई मुझे मिल रहे हैं और मुझे कह रहे हैं डब्बू तुम बहुत बड़े एक्टर बनने वाले हो. आई हैव लिव्ड इन दैट यू नो हैल्यूसिनेशन. और रमेश शेट्टी मुझे बोल रहे हैं बेटा तुम्हारे लिए मैं एक ऐसी पिक्चर बनाऊंगा, यू विल बी द रॉक स्टार. और मैं अपने आप को ना रीमॉडल करता था, दैट्स द नेक्स्ट सुपरस्टार ऑफ द कंट्रीज मी कि इमेजिन, जिस पे मैं एक शॉर्ट फिल्म बना रहा हूँ, इट इज कॉल्ड रंगमंच, विच आई एम वर्किंग ऑन इट, इज अ स्टोरी अबाउट हाउ वाज दिस थिन लाइन बिटवीन रियलिटी एंड हेलुसिनेशन एंड हाउ समबडी ड्वेल्स इन टू द एंड वो जो क्रिवेक्सेस ऑफ माइंड है, जो डार्कनेस है उस चीज की, सडनली वो सब 25 साल आपको जिंदा रहना पड़ता है टू सी कि ऐसा भी हो सकता है कि वो लोग उस जगह खड़े हैं, आज वो चाहेंगे कि वो अमल अरमान के साथ काम करें. सी हाउ टू टाइम, एंड इससे बड़ा गिफ्ट हो ही नहीं सकता. ताली बजाओ डबो के लिए मेरे लिए. वर्स्ट, आई वर्क्ड विद देम आल्सो. हीरो का जो सीक्वल है सुभाष घाई सलमान खान ने प्रोड्यूस, तो दैट इज टर्न बैक इन टाइम ओनली. वर्स्ट रूमर यू हर्ड अबाउट योरसेल्फ, वो कौन सा है? मेरा दैट आई डोंट हैव अ बाथ. सर तुम नहाते हो कि नहीं, कि पैसे बचाते हो पानी के? नहाता हूँ, बट दाढ़ी और बाल ऐसे रहते हैं कि लगता है कि कभी नहाते नहीं हो. डब्बू ये नहाता है ना? ये जब नहाने जाता है ना तो आता ही नहीं है. ऐसा नहीं कि अंदर सो रहा है, आई होप नहाता भी अंदर. भाई पानी की आवाज आती है कि नहीं?
इस मामले में दोनों का अपना ब्यूटी केयर एंड ट्रीटमेंट जो है ना सर वो बहुत लंबा है, अगर मिनिमम इन लोगों को जोश आता है जब इन लोग गाने बनाते हैं, इन लोगों को जोश आता है जब ये स्टेज पे गाना गाने जाते हैं, उसके बाद जो जिंदगी है वो सिर्फ ब्यूटी एंड केयर में है, नहा रहे हैं, ब्रश क्लोज है। सो आई वॉज द हैप्पीएस्ट व्हेन सडनली अमल वन डे केम विद जैकेट्स एंड जीन्स एंड टी शर्ट्स, ये 3-4 दिन पहले बात, ये कभी करता नहीं था, एंड स्टार जैसे कपड़े खरीदे इसने। तो मैंने बोला चलो अभी कुछ चेंज आया है लाइफ में, मुझे लगता है ही इज इन लव। हाय रब्बा कौन है वो बता दे मेरे लाल, दिला दे तू, दिला दे तू, दिला दे, कोई नहीं है ऐसे मेरी मेरी सिंगल स्टेटस की बैंड बजा रहे बिकॉज ही वांट्स टू मेंटेन हिज। तेरा वर्स्ट रूमर क्या रहा है? मेरा अभी तक कोई रूमर आया नहीं बाहर, नहीं पता, कुछ नहीं आया क्या? मैं भेज दूंगा बाहर कोई रूमर मैं बना दूं, बना दो यार कोई लिंकअप विंकअप बना दे यार, अरमान चलना यार, दिस इज इंपॉर्टेंट, गर्ल्स आर मैड आफ्टर यू डू इट ना, आई एम गिविंग यू द जॉब, यू नीड टू पे मी। अरे यार पे यू फॉर सेटिंग अप गर्ल्स, क्या हो रहा है भाई यहाँ पे यार, पे मी फॉर क्रिएटिंग रूमर्स। अच्छा ऐसा क्या से ले लेना, हम लोग के पास तो है नहीं और डैड के पास छुट्टे नोट थे कि नहीं? नहीं नहीं डैड नो 500 अलाउड। जाने से पहले एक गाना हो जाए विच इज डेडिकेटेड टू द एंटायर मलिक फैमिली फॉर बींग सो रूटेड, फॉर बींग सो रियल, और जी हाँ अमाल नहाता है। स्पेलिंग गुड बेबी, थैंक यू थैंक यू थैंक यू, मजा आ रहा है, कौन सा परफ्यूम है भाई? वो मैं नहीं बता रहा, एक पोजे पे हो जाए। दिस इज डेडिकेटेड टू आवर फैमिली एंड टू आवर फैमिली, टू ऑल माय ऑल द पीपल हु बिलीव्ड इन माय म्यूजिक, अरमान्स सिंगिंग एंड यू नो एवरीथिंग, द लव टू द वर्ल्ड, मुझे लगता है ये मेरा बेस्ट गाना है, मैं रहूं या ना रहूं, सो आई थिंक वी शुड डू दिस। या ना रहूं तुम मुझ में कहीं बाकी रहना, मुझे नींद आए जो आखिरी तुम ख्वाबों में आते रहना, बस इतना है तुम से कहना, बस इतना है तुम से कहना, किसी रोज बारिश जो आए समझ लेना बूंदों में मैं हूं, सुबह धूप तुमको सताए समझ लेना किरणों में मैं हूं, कुछ कहूं या ना कहूं तुम मुझको सदा सुनते रहना, बस इतना है तुमसे कहना, बस इतना है तुमसे कहना, बस इतना है तुमसे कहना, बस इतना है तुमसे कहना। Ladies and gentlemen, my family, my brothers, Dabbu Malik, Arman Malik, और नहाने वाला हमेशा परफ्यूम डाल के आया हुआ अमाल मलिक। Woohoo! I'll tell you one thing. What I noticed in this whole chat is I've known you all for years. Most important is you all are very real, सच्चे हो, अच्छे हो, and that's the only thing that counts. Everything falls into place. I love Siddharth Kanan and he's my favorite aur main sirf inke sath hi party karta hu. What's up everyone, this is Arman Malik here and I love Siddharth Kanan. I think it's an amazing chat show and hum yahan pe khul ke baat kar sakte hain and that's the best part about it. Siddharth Kanan, we love you. Oh, sweet. Bye. Are bye to bolte hain. Bye.